जमा हुआ कफ निकालने में अदरक का उपयोग। कफ की समस्या होने पर रोगी को रात को सोते समय 1 गिलास दूध में थोड़ा सा अदरक उबालकर पीना चाहिए। ऐसा करने से छाती में जमा हुआ कफ आसानी से निकल जाता है। यह प्रयोग रोगी को ठीक होने तक प्रतिदिन करना चाहिए।